गाइस अभी मैं हूँ केदारनाथ मंदिर के सामने। और गाइस मैं बता दूं, मैं केदारनाथ मंदिर के पास पहली बार आया हूँ। हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है, हमारा ब्लॉग कैसा लग रहा है, कमेंट करके बताइएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए गाइस, अभी हम चलेंगे केदारनाथ मंदिर के